बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट पुणी आसुची आउ एक लघुचाप राज्य में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना सेपटे कमिला शीत कुहुड़ी कर कलबल नुआ वर्षर पुणी बढ़ शीतर परिमाण एपटे डराउची भयंकर वर्षा लघुचाप लघुचाप सेपटे कमिब शीत आज घन कुहुड़ी संभावना 8 जिला को येलो वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग जानिबा संपूर्ण खबर। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुछंती नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल तेबे ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारछंती आपनकर संग साथी मानकू वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बज रखतांतु। तेबे बंगोपसागर रे सक्रिय रहिछि गुरुचाप बलय प्रभाव रे राज्य रे कमिछि शीत देखा मिली घन कुहुड़ीर प्रभाव आसंता 4 ରୁ 5 दिन जाए रहिबो समान स्थिति रातिर तापमात्रा रे विशेष परिवर्तन हेबाकू नथिबा बेले कुहुड़ी बढ़िबो आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु एही सूचना दे जायछि। सेपरि गत 24 घंटा मध्यरे कोरापुट सिमिलीगुड़ा रे रात्रिकालीन तापमात्रा सर्वनिम्न 8 डिग्री रेकर्ड करा जायथिबा बेले जी उदयगिरी 8.5 डिग्री एवं कोरापुट रे 9 डिग्री सेल्सियस तापमात्रा रेकर्ड करा जायथिबा जणा पड़िछि। आउ एपटे आज घन कुहुड़ी संभावना 8 जिला को येलो वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग सतर्क सूचना राति तापमात्रा अधिक रही शीत कमिब किंतु घन कुहुड़ी हेब खोर्धा कंधमाल पुरी गंजाम गजपति कलाहांटी कोरापुट और रायगड़ा जिले में घन कुहुड़ी दृश्यमान हेब एथिपाई येलो वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पानीपाग विभाग। पुरी खोर्धा रायगड़ा कलाहांटी मालकानगिरी कंधमाल कटक गजपति गंजाम और जगतसिंहपुर जिले में स्वल्परू मध्यम धरणर कुहुड़ी देखा दे पारे। तेबे रातिर तापमात्रा बढ़िया सत्वे 11 सहर में तापमात्रा 15 डिग्री तले रही सिमिलीगुड़ा रे रातिर तापमात्रा 8 डिग्री जी उदयगिरी 8.6 डिग्री कोरापुट रे 9 फुलबाणी रे 10 किरई रे 11 ढेंकानाल रे 11 दारिंगबाड़ी रे 11.5 नयागढ़ रे 12 सुंदरगढ़ रे 12 एवं अनुगुल रे 12.6 डिग्री रही बेले केन्द्रापड़ रे 13 झारसुगुड़ा रे 13.4 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड होइछे। पानीपाग विभाग पूर्वानुमान कहूछि आगामी 4 ରୁ 5 दिन जाए राज्य में रातिर तापमात्रा रे विशेष परिवर्तन होबार संभावना नहीं तेज वायुमंडल तलभाग में सामुद्रिक वायुर प्रभाव जो शीत विशेष प्रकोप रही आउ सेपटे पुणी आसुछि आउ एक लघुचाप राज्य हुई पारे प्रबल वर्षा आउ एपटे नुआ वर्ष पुणी फेरी पारे हाड़भंगा शीत तबे एथरा बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आगक नुआ अपडेट आम चैनल सहित जोड़ी रहतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखा आउ एक नुआ भिडियो से पर्यंत रही जय जगन्नाथ।